दोस्तों नमस्कार, मैं सुरजीत सिंह। दोस्तों स्कॉर्पियो गाड़ी आई थी मेरे पास। इसमें बहुत ही ज़्यादा नॉइस थी, आवाज़ थी, आपने वीडियो में देखा होगा। तो इसको मैंने अच्छे से चेक किया। कोई कहता है इसका रेल प्रेशर ज़्यादा है, कोई कहता है कुछ है। तो हमने एक एक कपलर निकाल के चेक किए, तो इंजेक्टर सब वर्किंग कर रहे थे, किसी में प्रॉब्लम नहीं थी। तो सारे इंजेक्टर हमने चेक किए, स्कैन करके देखा। इसका रेल प्रेशर जो आइडल था वो 300 साढ़े 300 के आसपास ही था, जो बिल्कुल ओके था। और इसमें जो आवाज़ आ रही थी दोस्तों, बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी। तो गाड़ी को हमने पूरा चेक किया और इसकी जो प्रॉब्लम थी इसको सोल्व किया हमने। तो उसमें क्या निकला वो बताते हैं आपको। तो हमने इसकी जो इंजेक्टर वगैरह उसको पूरा खोल लिया। देखिए, इसको जो हमारा मैकेनिक है इसको पूरा खोल के चेक करेगा कि इसमें जो प्रॉब्लम थी कहाँ थी। इसमें हेड में जो आवाज़ आ रही थी, इंजन में आवाज़ आ रही थी, बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी। और कस्टमर ने 3-4 महीने पहले इसका इंजन करवाया था, तो वो बोल रहा था कि मेरा इंजन ओके है। तो हमने इसकी जो प्रॉब्लम थी उसको फाइंड आउट किया और चेक किया इसमें जो प्रॉब्लम है वो कहाँ से आ रही है। तो हमने इसका जो ऊपर का माउंटिंग वगैरह है उसको खोला पूरा। ये हमारा मैकेनिक है जो ऊपर का इसके माउंटिंग वगैरह खोल रहा है सारा। इसका टर्बो वगैरह खोल के पूरा चेक किया, ये आवाज़ है जो कहाँ से आ रही है। इंजेक्टर वगैरह खोले थे हमने सारे, पूरे चेक किए मशीन पे। तो इंजेक्टर बिल्कुल ओके आ रहे थे, किसी इंजेक्टर की कोई डिलीवरी ज़्यादा नहीं थी, बिल्कुल ओके थी। तो हमने इसको पूरा चेक किया और इसमें जो प्रॉब्लम निकली वो भी बताएंगे आपको। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें। जो चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, क्योंकि मैकेनिक से रिलेटेड मैं वीडियो में इस चैनल पर डालता रहता हूँ। तो हमने इसका दोस्तों सारा कुछ खोल के ऊपर से माउंटिंग वगैरह खोला और चेक किया कि इसमें प्रॉब्लम है जो कहाँ से आ रही है। और हमने इसका हेड खोला। तो दोस्तों इसका हेड खोला था हमने, और हेड उठाने के बाद इसमें जो प्रॉब्लम निकली वो बताते हैं आपको। देखिए जो पिस्टन है, तो पिस्टन में बहुत ज़्यादा प्ले आ रही थी। देखिए पिस्टन जो कैसे आवाज़ कर रहा है, बहुत ज़्यादा प्ले थी पिस्टनों में। तो उसके लिए हमने इसका पूरा इंजन खोलना पड़ा कि ये जो प्ले है कहाँ से आ रही है, क्यों आ रही है। दोस्तों इस गाड़ी में जो प्रॉब्लम थी साउंड की थी। उसके बाद गाड़ी की पिकअप वगैरह बिल्कुल ओके थी, कोई स्मोक नहीं था, कोई कुछ नहीं था। सिर्फ इसमें नॉइस आ रही थी, आवाज़ आ रही थी बहुत ज़्यादा, जैसे अंदर कुछ टूटा हो ऐसी आवाज़ आ रही थी। तो हमने इस इंजन को पूरा डिसमेंटल किया और उसके बाद जो देखा दोस्तों, देखिए इसकी जो कनेक्टिंग रोड है उसमें बहुत ज़्यादा प्ले आ रही थी। जो उसके अंदर पिनें होती हैं, गजल पिन, उसमें बहुत ज़्यादा प्ले आ रही थी, जिसकी वजह से इसमें साउंड आ रहा था। और देखिए दोस्तों इसके अंदर जो बूश होते हैं वो बूश बिल्कुल कट गए थे, टूट गए थे, जिसकी वजह से इसमें आवाज़ आ रही थी। देखिए जो कनेक्टिंग रोड के अंदर बूश होते हैं बिल्कुल टूट गए, जिसकी वजह से पिन्ने जो इसके कनेक्टिंग रोड के टकरा रही थी और उसकी आवाज़ आ रही थी। देखिए बिल्कुल ही जो इसकी बूश है बिल्कुल ही टूट के अंदर ही गिर गया और बहुत ज़्यादा आवाज़ दे रहा था भाई। ये देखिए बहुत ज़्यादा प्ले है इसमें, जिसकी वजह से इसमें आवाज़ आ रही थी। उसके बाद इंजन को हमने ओवरहाल किया। ओवरहाल होने के बाद गाड़ी को हमने स्टार्ट किया। देखिए गाड़ी बिल्कुल ओके होगी। उसके बाद इसको हमने स्टार्ट किया और गाड़ी बिल्कुल ओके थी। तो उसकी जो प्रॉब्लम थी दोस्तों, कनेक्टिंग रोड के बुश थे जो बहुत ख़राब हो गए थे, टूट ही गए थे, जबकि कस्टमर ने 3 महीने पहले इंजन करवाया था इसका। तो उसके बाद हमने गाड़ी को ओके किया और उसकी टेस्ट ड्राइव ली। गाड़ी बिल्कुल ओके थी। तो उसमें ये प्रॉब्लम थी, किसी जो कनेक्टिंग रोड थी उसके बुश थे वो ख़राब हो गए थे। उसको हमने गाड़ी को जो इंजन था उसको रिपेयर किया, चेक किया। तो उसके बाद गाड़ी बिल्कुल ओके हो गई थी।